थे जिनको अपर बैक पेन और अपर थोरेसिक एरिया में काफ़ी ज़्यादा स्टिफनेस और पेन की काफ़ी शिकायत थी। अभी इनका हम लोगों ने कुछ दिन से फिजियोथेरेपी भी किया, कैरोप्रैक्टिक किया, कपिंग करी और ड्राई नीडल वगैरह किए। तो थोड़ा सा अपने बारे में बताइए क्या क्या तकलीफ थी आपको और हमारे सेंटर का कैसा एक्सपीरियंस है? मेरा सर्वाइकल स्ट्रेट हो गया था। आई वॉज हैविंग अ लॉट ऑफ पेन। माई अपर बैक और शोल्डर मसल्स बहुत ज़्यादा स्टिफ थे, बहुत पेन होता था। मैं रात में सो नहीं पाती थी। सो जब मैं आई थी तो रातों की नींद हराम हो चुकी थी, बट जब से मैं सर के पास आई हूँ अब मैं बहुत आराम से सो पाती हूँ। तकिया नहीं यूज़ कर पा रही थी, बट अब फाइनली सर मैं तकिया यूज़ कर पा रही हूँ, सो पा रही हूँ, करवट लेके सो पा रही हूँ। बहुत आराम है। आई मीन एकदम खुश हो चुकी हूँ। खुश हो गए, चलिए थैंक यू सो मच। अभी एक जस्ट जानना चाहते हैं कि ये जो आपका अभी हमारे पास में ट्रीटमेंट वगैरह हुआ उसमें हमने कोई पेन किलर या स्टेरॉइड इंजेक्शन कुछ यूज़ किया? कुछ भी। तो वट एवर वी आर यूजिंग एंड यू आर सीइंग a number of cases over here who are suffering from a lot of pain and they are having a number of problems just like इधर दिखा दो। इधर जैसे कि डिस्बल्ज हो रखा है, साइटिका का मेजरमेंट मैडम कर रहे हैं। इधर इनको ऑस्टियोआर्थराइटिस, सीवियर ऑस्टियोआर्थराइटिस नी का है। इधर भी और पेशेंट्स का ट्रीटमेंट चल रहा है, लाइव ट्रीटमेंट चल रहा है। इसमें इधर डिस्बल्ज है, देयर इज सीवियर रेडिकुलोपैथी इन हिज केस। और इधर nerve compression with L4 L5 disbulge and severe nerve compression in L5 and S1. तो you had seen a number of cases over here। जैसे आपकी मम्मी का भी ट्रीटमेंट चल रहा है यहाँ पे, इन्होंने अपना ट्रीटमेंट कराया, उसके बाद मम्मी का ट्रीटमेंट कराया। तो जो आपका एक ओवरऑल एक्सपीरियंस है, बाकी लोगों से हम ये क्वेश्चन नहीं पूछते, आपसे इसलिए पूछते हैं बिकॉज यू आर वर्किंग इन गुड़गांव, न्यू दिल्ली, एनसीआर में काम करके, इधर लखनऊ में आकर के ऐसा सेंटर आपने देखा। प्लस इतने ढेर सारे ऐसे पेशेंट हैं जैसे कि इनका भी केस था जिनका सर्जरी प्लान था और हमने सर्जरी करवाई। बस आपने बहुत ढेर सारे इधर केसेस देखे। तो व्हाट इज़ ओवरऑल एक्सपीरियंस एंड व्हाट विल बी योर मैसेज टू द पब्लिक दैट हु आर गोइंग फॉर द सर्जरी एंड टेकिंग a number of medications and wandering hither and thither? What will be your message? I will say come straight to here. They are miracle. They will do magic. I mean procedures, all the protocols are very good, very nice and very effective, and the staff is very, very, very nice. I mean everybody is so sweet and nice and they'll wait for you. And yeah, thank you sir. हिंदी में सर्जरी के लिए बेसिकली जो पेशेंट भटक रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज है? बस और कुछ नहीं, क्योंकि ये मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। एक्चुअली मैं ये वीडियो इसलिए बनाता हूँ, साफ साफ वीडियो में इसलिए भी बोल रहा हूँ बिकॉज वी डोंट हैव एनी टाई अप विद एनी हॉस्पिटल। ये आपका वीडियो देख करके जो इधर भटक रहे हैं उन बेचारों की हेल्प होती है और कुछ नहीं। और बाकी लोग इधर उधर जा करके सर्जरी करा के फिर हमारे हाथ ऐसे क्रॉस हो जाते हैं, हम कुछ कर नहीं पाते। तो उनके लिए क्या मैसेज? आपने बहुत ढेर सारे केसेस यहाँ पे देखे जिनकी इतनी सीवियर कंडीशन में थी और ठीक होकर के गए। सर्जरी से बेहतर है सर के पास आ जाइए। ठीक है। सारे प्रोसीजर्स और सारे प्रोटोकॉल्स बहुत ज़्यादा आरामदायक हैं, बहुत मदद मिलेगी। बस हर दिन आइए और सर जो बोले उसे फॉलो करिए। थैंक यू सो मच। एक परमिशन चाहिए क्या वीडियो में दूसरों को दिखा सकते हैं? श्योर सर। ठीक है, विल डू ए कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट फॉर। अच्छा बस अच्छा, आंखें खोल के रिलैक्स, डन। ढीला ढीला और ढीला छोड़िए, बस। पेट के बल लेटिए, हाथ पीछे कर लीजिए, रिलैक्स छोड़िए, बस। थोड़ा सा उठिएगा, खड़े होकर के खोल दो यार इसको, अभी खोल दो। हाँ खोल दो, खोल दो, खोल दो। और शिवानी फटाफट स्पीड में आओ। ये ठीक है, इधर से उधर का हाथों को इधर सर के पीछे लगाना और ऊपर आ जाइए, थोड़ा सा ऊपर आ जाइए, बस। हाथों को पीछे लगाएंगे, रिलैक्स रखेंगे और थोड़ा सा ऊपर आएंगे, बस बस। हाथों को पीछे लगाइए, रिलैक्स रखेंगे आराम से, बस परफेक्ट। 2-4 कदम चल के आइए, थोड़ा सा हाँ नीचे वाला पैर सीधा रखिए, बॉडी को लूज रखिए, ढीला छोड़िए, आगे कमर आगे, नीचे वाला पैर सीधा रखेंगे, फोर वाला पैर मोड़ेंगे, बॉडी को लूज रखेंगे। जितना आप लूज रखिएगा उतना अच्छा है। ढीला छोड़िए, हाथों को ऐसे रखिए, लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए और छोड़िए, बस। 2-4 कदम चलिए। अभी हमने 1 मिनट का लगभग टाइम लिया और आपके स्पाइन को एडजस्ट किया, नेक को भी किया, अपर थोरेसिक को भी किया, लोअर थोरेसिक को भी, लोअर जो बैक है उसका भी एडजस्टमेंट किया। उसके बाद अभी कैसे लगा? बहुत अच्छा, चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच। और आते रहिए, मिलते रहिए हमसे। ठीक, चलिए, थैंक यू।